हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल मिस एडीवी शिफ्टर। हाँ, पता है बहुत दिन हो चुका है कोई वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड नहीं है, क्योंकि मतलब मैं थी बहुत ही बिज़ी। मेरा लास्ट कंपनी में लास्ट वर्किंग डे था, उसके बाद मैं चली गई थी घूमने नॉर्थ बंगाल। मेरी अपनी बाइक से नहीं, आरी की दूसरी बाइक से, मेरे एक फ्रेंड के साथ एज ए पिलियन। तो इसी वजह से बहुत दिन से वीडियो नहीं आई है। कोई बात नहीं, आप लोग तो मेरे साथ ही हो। तो आज की वीडियो है मेरी बाइक आरी का फर्स्ट सर्विसिंग है इसका, तो लेके चलते हैं। और मतलब क्या है ना, इसका अभी लगभग रास्ता में कोई भी लड़की अगर बाइक से जाए और लोग रिएक्ट ना करे, ऐसा हो नहीं सकता है कि नहीं। अभी एक अलग नज़र से देखेगा, लड़की है, बाइक चला रहा है, व्लॉगिंग कर रही है, अरे बाप रे। तो ये थोड़ा क्राउडेड है, बाकी थोड़ा शांत सी जगह चल के बात करते हैं। चलिए। एक भैया को देखो, हाँ ये थोड़ा सन जगह है, क्राउडेड प्लेस मैं निकल के आ चुकी हूँ। क्या बोल रही थी ना, फर्स्ट सर्विसिंग के लिए जा रही हूँ अभी। इसका लगभग 1 मंथ नियरेस्ट है, और एज पर रूल्स आरी का 500 या तो 500 में आप सर्विसिंग कर सकते हो, नहीं तो 1 मंथ के अंदर। तो मेरा 500 से ज़्यादा है, तो मुझे जल्द से जल्द सर्विसिंग कर लेना चाहिए, मतलब करवा लेना चाहिए, नहीं तो इसका मैं जो पार्ट्स वगैरह है उसमें वारंटी नहीं मिलेगा। लेकिन 1 2 3 मुझे प्रॉब्लम लग रहा है, वो सॉल्व करना ज़रूरी है। ये जो हैंडल रेसर है ना, वो स्पीड ब्रेकिंग के टाइम बहुत ही अनकम्फर्टेबल हो रहा है, और इसका जो चेन है ना उसमें से भी साउंड्स आ रहा है। और मतलब लॉन्ग रनिंग के लिए ना, जब बाइक मैं चला रही हूँ 50-60 किलोमीटर तक, तब इंजन हीट हो जाने के बाद एक साउंड्स आ रहा है, अननोन साउंड्स है, टिक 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 ऐसा करके। वो क्यों हो रहा है मुझे मालूम नहीं। सर्विसिंग के लिए जाऊँगी अभी आरी की शोरूम में, तो वहाँ पता लगेगा कि क्या है। और फुल वीडियो देखना, उसमें आपको पूरा फास्ट सर्विसिंग का कॉस्ट जो है मैं वो आपको दिखाऊंगी कि कितना कॉस्ट हुआ है। बाय द वे, मेरा बाइक देख के लग नहीं रहा है ना कि इसका फास्ट सर्विसिंग अभी तक हुआ नहीं है। बाइक कितना सुंदर से मतलब चमक रहा है। मैं थोड़ा मेंटेन करके रखती हूँ अपनी बाइक, क्लियर नीट एंड क्लीन रखना भी ज़रूरी है ना। तो और बाकी शोरूम में जाके बात करना है आप लोगों से, साथ रहिए, फुल वीडियो देखते रहिए। हम अभी पहुंच चुके हैं रॉयल एनफील्ड शोरूम के अंदर। यहाँ छोटा सा प्रॉब्लम है, ये लोग मुझे वीडियो नहीं करने दे रहे हैं, क्योंकि सर्विस सेंटर के अंदर वीडियोग्राफी नॉट अलाउड है। हम ट्राई करेंगे वेटिंग रूम से थोड़ा बहुत वीडियो कैप्चर करने के लिए क्या क्या काम हो रहा है। तो दोस्तों, अपना बाइक का हो चुका है फर्स्ट सर्विसिंग क्लियर। अभी जल्दी से देख लेते हैं इसका कॉस्ट कितना पड़ा है। काफ़ी टाइम लग चुका है सर्विसिंग करवाने में। अभी अंधेरा हो चुका है, पता नहीं क्वालिटी कैसा आएगा वीडियो का। थोड़ा एडजस्ट कर लेना क्योंकि क्राउडेड प्लेस है। बाइक में सर्विसिंग में जो हुआ है ना, इंजन ऑयल चेंज हुआ है,
इंजन ऑयल फिल्टर भी चेंज किया गया है और चेन लूप और क्लीनिंग भी है। बाकी छोटे मोटे सर्विस जो कॉस्ट है वो सब लगा के टोटल कॉस्ट मुझे पड़ा 1442.6 पैसा। आप मुझे बताना कि आपके सर्विसिंग में, फर्स्ट सर्विसिंग में कितना कॉस्ट पड़ा था आपको। सिटी के साइड से जो है ना थोड़ा डिफरेंट होता है, तो मेरा कौनटाई में है, आप लोग बताना ठीक ठाक हुआ कि नहीं है। हीटिंग की वजह से जो अनवांटेड नॉकिंग आवाज हो रहा था ना इंजन से, वो भी अभी ठीक है। और मुझे लग रहा था स्पीड ब्रेकर में थोड़ा अनकंफर्टेबल हो रहा था हैंडल, वो भी ठीक है, अभी टाइट कर दिया है। थैंक यू आरी फॉर ग्रेट सर्विस। मुझे इतना लगा नहीं था कि ये लोग इतना ध्यान से सुनेंगे मुझे। बाकी सब कुछ ठीक है। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस। नॉर्थ बंगाल ट्रिप का जो ब्लॉग है जल्दी आने वाला है। प्लीज कीप वॉचिंग माई वीडियो एंड डू लाइक, सब्सक्राइब।